नाज़रीन, आज हम आए हैं एक रोटी फैक्ट्री में जहां रोजाना हजारों रोटियां बनती हैं। आपको पूरे प्रोसेस का सफार दिखाएंगे, पहले कदम से आखिरी तक। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। चलिए प्रोसेस देखते हैं। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं कि आटा फैक्ट्री में कैसे तैयार होता है।